العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عزیز طلباء اعظام، نجاست کا بیان چل رہا ہے. گزشتہ اسباق میں آپ کو بتایا کہ نجاست کی دو قسمیں ہیں، نجاست غلیظہ، نجاست خفیفہ. نجاست کی دو قسمیں ہیں، نجاست حکمیہ، نجاست حقیقہ. گزشتہ سبق میں آپ کے سامنے نجاست حکمیہ سے متعلق تفصیلی بحث کی، اور یہ بتایا کہ نجاست حکمیہ کا دوسرا نام حدث ہے، اور حدث کی دو قسمیں ہیں، حدث اصغر، حدث اکبر. آج کے سبق میں نجاست حقیقہ کو بیان کر رہے ہیں. فرماتے ہیں، کپڑے، بدن یا کسی اور چیز کو لگنے والی وہ گندگی جس سے صفائی حاصل کرنا اور اسے دھونا واجب ہو، نجاست حقیقہ کہلاتی ہے. جیسے پیشاب، پاخانہ، خون، پیپ وغیرہ. یہاں بیان فرما رہے ہیں کہ گندگی سے مراد وہ گندگی جو کہ ناپاک ہے، لہذا بدن پر یا کپڑے وغیرہ پر ایسی گندگی لگ جائے جو بذات خود ناپاک نہ ہو، تو اس کے لگنے سے کپڑا یا بدن ناپاک نہیں ہوگا. مثال کے طور پر دھول، مٹی، کیچڑ وغیرہ، یہ چیزیں اگر بدن پر لگ جائے تو بدن ناپاک نہیں ہوگا. ہاں، اگر ناپاکی ان سے ملی ہوئی ہو تو بدن یا کپڑا ناپاک ہو جائے. حکم کے اعتبار سے نجاست حقیقہ کی دو قسمیں ہیں، نجاست غلیظہ، نجاست خفیفہ. فرماتے ہیں کہ نجاست حقیقہ کی بھی دو قسمیں، نمبر ایک نجاست غلیظہ، نمبر دو نجاست خفیفہ. نجاست غلیظہ وہ نجاست جو ایسی دلیل سے ثابت ہو جس میں کوئی شبہ نہ ہو، یہ نجاست سخت ہوتی ہے، اسی میں آپ اس کی معاف مقدار تھوڑی ہوتی. نجاست غلیظہ یہ ایسی نجاست ہوتی ہے کہ اگر وہ بدن یا کپڑے پر لگ جائے تو اس کی معافی کی مقدار بہت تھوڑی ہے، یعنی بہت کم مقدار ایسی ہے جس میں جس کے لگنے سے کپڑا ناپاک نہیں ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ وہ ایسی دلیل سے ثابت ہو، اس کے ناپاک ہونے میں ایسی دلیل ہو جس کے اندر کوئی شائبہ، کوئی شک و شبہ نہ ہو. نجاست غلیظہ کی اقسام، نمبر ایک بہنے والا خون، نمبر دو شراب، نمبر تین اس جانور کا پیشاب جس کا گوشت کھانا حرام ہے جیسے درندے، نمبر چار کتے کا پاخانہ اور حرام جانوروں کا پاخانہ، نمبر پانچ مردہ جانوروں کا گوشت اور ان کی کھالے، نمبر چھ درندوں کا پاخانہ اور ان کا لعاب، نمبر سات مرغی اور بطخ کی بیٹ، اور نمبر آٹھ انسانی بدن سے نکلنے والی ہر وہ چیز جس سے اس کا وضو ٹوٹ جاتا، جیسے خون، پیپ، منہ بھر کر آنے والے قے، زخموں سے بہنے والا خون، زخموں سے بہنے والا گندا پانی، اور چھوٹے دودھ پینے والے بچے کا پیشاب، پاخانہ وغیرہ. یہ آٹھ قسمیں ہیں جو کہ نجاست غلیظہ کے ہیں. اس کے علاوہ جو قسمیں ہوں گی وہ نجاست خفیفہ سے متعلق ہوگی. انسان کے بدن سے نکلنے والی ہر وہ چیز جس سے اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ انسان کے بدن سے کسی چیز کے نکلنے سے جو وضو ٹوٹتا ہے اس کی اصل وجہ ہی یہ ہے
कि वो नापाक है, नापाक चीज बदन से निकली इसीलिए वजू टूटा। तो जब उसके निकलने से वजू टूट जाता है तो फिर वो बजाते खुद नापाक है, इस बात में कोई शक नहीं। याद रहे कि इंसान बदन से निकलने वाली उन चीजों में से अगर इतनी मकदार निकले जिससे वजू टूट जाता है तब वो नजासत गलीजा के हुक्म में होगी। अगर ये चीज बदन पर जाहिर हुई जिससे वजू नहीं टूटा तो ये नजासत के हुक्म में नहीं। अच्छा, ये बदन से निकलने वाली चीज इतनी मकदार में निकले कि उनके उस मकदार में निकलने से वजू टूट जाए। मिसाल के तौर पर खून बदन से निकला और निकलकर बहा नहीं, अपनी जगह पर ठहरा हुआ है तो उससे वजू नहीं टूटता है। लिहाजा जिस खून के निकलने से वजू नहीं टूटा उस खून के बदन के या कपड़े पर लगने से वो बदन या कपड़ा नापाक भी नहीं होगा। इसी तरह कै कै अगर मुंह भरकर हो तो वजू टूट जाता है, अगर मुंह भरकर कहना हो तो उससे वजू नहीं टूटता। अब देखा यह जाएगा कि मुंह भरकर जो कह होती है उसके निकलने से वजू जो टूटता है, वजह उसकी यह है कि यह कह पेट के निचले हिस्से से आते और जब पेट के निचले हिस्से से कह आई तो उसके नापाकी और पाखाना वगैरह से मिलकर आने का कभी इम्कान होता है, लिहाजा मुंह भरकर होने वाली कह नाकिज़े वुजू होती है। तो लिहाजा मुंह भरकर होने वाली निकलने वाली कह अगर बदन या कपड़े पर लग जाए तो उससे वुजू टूट जाए, उससे बदन या कपड़ा नापाक हो जाएगा। लेकिन अगर कह मुंह भरकर नहीं हुई, थोड़ी के हुई तो उससे वजू नहीं टूटता। लिहाजा अगर थोड़ी के अगर हुई है, अगर वो कपड़े वगैरह पर या बदन या किसी चीज पर लग जाए तो वो चीज नापाक नहीं होगी। अगर पेशाब के छींटे सुई की नोक के बराबर पड़ जाए कि जब तक गौर से न देखे तो दिखाई न दे तो उसका कुछ हर्ज नहीं, इसका धोना वाजिब नहीं, लेकिन अगर धो ले तो बेहतर है। अगर पेशाब के छींटे बदन या कपड़े पर लग जाए तो देखा जाएगा कि वो कितनी मकदार में है। अगर बहुत थोड़ी मामूली सी मकदार में इतना बारीक छींटा है कि सुई की नोक के बराबर है और जब तक गौर न किया जाए, ध्यान से न देखा जाए, वो छींटा नजर नहीं आता है तो उस कतरे के बदन या कपड़े पर लगने से बदन या कपड़ा नापाक नहीं होगा। लेकिन आगे साहिब किताब फरमाते हैं कि इजाजत तो है, कपड़ा नापाक नहीं होगा, लेकिन बेहतर ही है, अच्छा ये है कि धो लेना चाहिए। आगे नजासत गलीजा का हुक्म बयान फरमाते हैं। नजासत गलीजा की दो तकसीम करते हैं, एक वो नजासत जो पतली और बहने वाली है और एक वो नजासत तो गाढ़ी है जो बहने वाली और पतली नहीं है। फरमाते हैं कि पतली और बहने वाली नजासत अगर बदन या कपड़े पर लगे और बहे तो देखा जाएगा कि वो 3 सेंटीमीटर के बराबर है या उससे ज्यादा। अगर वो नजासत 3 सेंटीमीटर या उससे 3 सेंटीमीटर या उससे कम है तो वो नापाक नहीं है। अगर वो कपड़े पर लग जाए और इतना फैले कि 3 सेंटीमीटर के बराबर हो या उससे कम हो तो वो कपड़ा या बदन नापाक नहीं होगा, लेकिन अगर 3 सेंटीमीटर से ज्यादा फैल जाए तो कपड़ा या बदन नापाक हो जाएगा। और अगर वो नजासत गाढ़ी है तो उसका फैलाव नहीं देखा जाएगा बल्कि उसका वजन देखा जाएगा। अगर वो नापाक की 4 ग्राम वजन की मकदार या उससे कम है तो कपड़ा या बदन नापाक नहीं होगा, अगर उससे ज्यादा है तो कपड़ा या बदन नापाक होगा। फरमाते हैं नजासत गलीजा में से अगर पतली और बहने वाली चीज कपड़े या बदन पर लग जाए और अगर वो फैलाव में 1 दिरहम यानी हथेली के गहराव
यानी अगर इंसान का जो हाथ होता है और हाथ की जो हथेली होती है, जो नरम हिस्सा होता है, उसके जो बीच का जो गहराव होता है, जो गोलाई वाला हिस्सा होता है, अगर उसकी मकदार या उससे कम फैला तो वो नापाक नहीं है, लेकिन वो गोलाई की मकदार से ज्यादा फैला तो वो नापी दे उसे। फरमाते हैं कि एक दिरहम यानी हथेली के गहराव यानी पूरे 3 सेंटीमीटर कुतर के फैलाव के रुकवे के बराबर या उससे कम हो तो माफ हो। आसानी के समझ लो, 3 सेंटीमीटर यानी गोलाई में कुतर 3 सेंटीमीटर गोलाई के रुकवे के बराबर हो या उससे कम हो तो माफ है, लेकिन अगर उससे ज्यादा अगर फैले तो माफ नहीं। यानी उसको धोए बगैर अगर नमाज पढ़ ले तो नमाज हो जाएगी, लेकिन न धोना और इसी तरह नमाज पढ़ते रहना मकरूह है। मिसाल के तौर पर शराब अगर बदन पर या कपड़े के ऊपर गिरे और इतनी मकदार में फैले कि वो 3 सेंटीमीटर कुतर यानी गोलाई 3 सेंटीमीटर की मकदार के से ज़्यादा न फैले बल्कि उससे कम फैले, और इसी हालत में अगर कोई शख्स नमाज पढ़ लेता है तो उसकी नमाज हो जाएगी, लेकिन ऐसा करना मकरूह है, धो लेना चाहिए। और अगर नजासत गलीजा फैलाव से ज्यादा तो हो तो माफ नहीं है, उसको धोए बगैर नमाज न होगी। और अगर नजासत गलीजा के अकसाम में से वो नजासत लग जाए जो गाड़ी होती है, जैसे पाखाना, मुर्गी वगैरह की मीट वगैरह, तो ऐसी सूरत में फैलाव में रुकबा का एतबार नहीं होगा, फैलाव में रुकबा नहीं देखा जाएगा बल्कि वजन का एतबार होगा कि उस नजासत का वजन कितना है। चुनांचा ऐसी नजासत अगर वजन में 1 दिरहम यानी 3 माशा 1 रत्ती, ये पहले का वजन है, और हमारे जमाने के वजन के एतबार से 4 ग्राम या उससे कम हो तो माफ है, धोए बगैर नमाज पढ़ने से नमाज हो जाएगी, अगरचे उसका फैलाव कम हो या ज्यादा हो। अगर वो नापाकी इतनी लगी है कि उसका वजन 4 ग्राम हो या उससे कम हो तो ऐसी हालत में नमाज पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर उसका वजन ज्यादा हो तो नमाज नहीं पढ़ सकते। हाँ, उसका फैलाव 3 सेंटीमीटर कुतर हो या उससे ज्यादा हो या उससे कम हो, उसका फैलाव का एतबार नहीं होगा, उसके वजन का एतबार होगा। अगर उससे ज्यादा वजन लग जाए तो माफ नहीं, धोए बगैर नमाज दुरुस्त नहीं है। यहां तक नजासत गलीदा का बयान मुकम्मल हुआ, आगे इंशाअल्लाह नजासत खफीफा को बयान करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम। لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.